ये है सैमसंग का न्यूली लॉन्च 633 लीटर कैपेसिटी का कन्वर्टेबल साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर। तो 5-in-1 कन्वर्टेबल मोड्स के साथ ये रेफ्रिजरेटर आता है। तो समय समय पे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसके सभी कन्वर्टेबल मोड्स को यूज़ कर सकते हैं। इस रेफ्रिजरेटर के डोर पे आपको डिस्पेंसर का ऑप्शन मिल जाता है। तो वाटर, आइस क्यूब्स एंड क्रश्ड आइस आप इसमें बाहर से ही ले सकते हैं। तो इस रेफ्रिजरेटर के ऊपर कंप्लीट वीडियो का लिंक आपको इस शॉर्ट्स के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस कंप्लीट वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं।